नमस्कार दोस्तों, मैं आपके बीच में लेकर आया हूँ कंप्यूटर से टॉप 20 क्वेश्चन जो कि आपके आगामी परीक्षा सुपर टेट, एनटीपीसी रेलवे, एसएससी, बैंक जैसे परीक्षाओं में महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों शुरू करते हैं कंप्यूटर से टॉप 20 क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, पहला ऑपरेटिंग सिस्टम कब डेवलप किया गया था? ए 1910, बी 1940, सी 1950 या डी 1980? तो दोस्तों पहला ऑपरेटिंग सिस्टम या 1950 में डेवलप किया गया था, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। कंट्रोल और शिफ्ट किस प्रकार की कीज है? ए एडजस्टमेंट, बी फंक्शन, सी अल्फा न्यूमेरिक या डी मॉडिफायर? तो दोस्तों कंट्रोल और शिफ्ट यह एक मॉडिफायर कीज है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हेडर कहाँ उपस्थित रहता है? ए बॉटम में, बी टॉप में, सी सेंटर में या डी सभी जगहों पर? तो दोस्तों हेडर यह हमेशा टॉप पे उपस्थित रहता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सभी डिलीट की गई फाइल कहाँ जाती हैं? ए रिसाइकल बिन में, बी टूल बार में, सी टास्क बार में या डी माय कंप्यूटर में? तो दोस्तों हम कंप्यूटर में जो भी डिलीट कर देते हैं वह रिसाइकिल बिन में स्टोर रहती हैं, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। MICR में सी का क्या मतलब होता है? ए कोड, बी कैरेक्टर, सी कलर या डी कंप्यूटर? तो दोस्तों MICR का पूरा नाम होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो दोस्तों यहाँ पे सी का मतलब कैरेक्टर होगा, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए किस क्रिया को प्रयोग में लिया जाता है? ए डिजिटाइजिंग, बी डीमॉड्यूलेशन, सी मॉड्यूलेशन या डी इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए हम मॉड्यूलेशन का प्रयोग करते हैं, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र किसने बनाया था? ए मार्क एंडरसन ने, बी मोजिला फाउंडेशन ने, सी टिम बर्नर्स-ली ने या डी जैकब्स इयान ने? तो दोस्तों पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र यह मार्क एंडरसन ने बनाया था, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? ए नेक्सस, बी नेटस्केप नेविगेटर, सी इंटरनेट एक्सप्लोरर, डी मोजाइक? तो दोस्तों नेक्सस, नेटस्केप नेविगेटर, इंटरनेट एक्सप्लोरर ये तीनों एक सर्च इंजन है, जबकि मोजाइक एक सर्च इंजन नहीं है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। किसी भी दस्तावेज फाइल को किसी अन्य दस्तावेज फाइल से जोड़ने की क्रिया क्या कहलाती है? ए हाइपर पॉइंट, बी हाइपर जंक्शन, सी हाइपर लिंक या डी हाईटेक लिंक? तो दोस्तों किसी भी दस्तावेज को किसी अन्य दस्तावेज से जोड़ने की क्रिया यह हाइपर लिंक कहलाती है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? ए कंप्यूटर्स प्रोसेस यूनिट, बी कंप्यूटर्स पर्सनल यूनिट, सी कंप्यूटर पेरिफेरल यूनिट या डी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट? तो दोस्तों सीपीयू का फुल फॉर्म सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। CUI का पूरा नाम क्या है? ए कॉमन यूजर इंटरफेस, बी कैजुअल यूजर इंटरफेस, सी कमांड यूजर इंटरफेस,
या डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों CUI का पूरा नाम कमांड यूजर इंटरफेस होता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी एक नेटवर्क की संरचना नहीं है? ए रिंग, बी मेश, सी स्क्वायर या डी स्टार। तो दोस्तों निम्न में से रिंग, मेश और स्टार यह तीनों नेटवर्क की संरचना है, जबकि स्क्वायर नेटवर्क संरचना नहीं है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ISDN का पूरा नाम क्या है? ए इंटेलिजेंट सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क, बी इंडियन सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क, सी इनकमिंग सिस्टम डिजाइन नेटवर्क या डी इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क। तो दोस्तों ISDN का पूरा नाम इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क होता है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सर्वप्रथम बनाया जाने वाला उपलब्ध नेटवर्क कौन था? ए IBM PC नेटवर्क, बी डेकनेट, सी नोबेल नेटवेयर या डी ARPANET। तो दोस्तों सर्वप्रथम बनाया जाने वाला उपलब्ध नेटवर्क यह ARPANET था, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्न में से किसका प्रयोग प्रोग्राम की गति को बढ़ाने में होता है? ए डिस्क क्लीनअप, बी डिस्क फॉर्मेटर, सी डिस्क डिफ्रेगमेंटर या डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों निम्न में से डिस्क डिफ्रेगमेंटर के द्वारा हम किसी भी प्रोग्राम की गति को बढ़ाते हैं, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण और सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा होता है? ए डेस्कटॉप, बी नेटवर्क सर्वर, सी नेटवर्क क्लाइंट या डी नेटवर्क स्टेशन। तो दोस्तों टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण नेटवर्क सर्वर का होता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। डॉस का पूरा नाम क्या है? ए डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, बी डिस्क ऑपरेटिंग शेड्यूल, सी डिस्क ऑपरेटिंग शेड्यूल, डी डिवाइस ऑपरेटिंग सिस्टम। तो दोस्तों डॉस का पूरा नाम डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। टैब बटन का प्रयोग किस लिए होता है? ए पैराग्राफ इंडेंटेड करने के लिए, बी कर्सर स्क्रीन पर नीचे ले जाने के लिए, सी कर्सर स्क्रीन पर चलाने के लिए या डी ए और बी दोनों। तो दोस्तों टैब बटन का प्रयोग पैराग्राफ इंडेंट करने के लिए किया जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी नेटवर्क डिवाइसेज नहीं है? ए गेटवे, बी यूनिक्स, सी राउटर्स, डी फायरवॉल्स। तो दोस्तों यूनिक्स एक नेटवर्क डिवाइस नहीं है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। सीडी का आकार कैसा होता है? ए वर्गाकार, बी गोलाकार, सी आयताकार या डी खटकोण। तो दोस्तों सीडी का आकार गोलाकार होता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों ऐसे ही शानदार वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल जीके लाइन को जरूर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे आने वाले समय में आपको ऐसे ही शानदार वीडियो मिल सके। धन्यवाद।